હેલો નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશનમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ છ વિષય હિન્દીમાં પાંચમું ઇકાઈ જય વિજ્ઞાન કી સેમેસ્ટર ટુનું જેની સ્વ અધ્યયન પોથીનું સો ટકા ટાઈપિંગ સાથે સોલ્યુશન જોવાના છીએ તો ખાસ વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરી બાજુમાં બે લાઈકનને પ્રેસ કરો જેથી તમને અવનવા વિડીયોની માહિતી નોટિફિકેશન મળી શકે વિડીયો લાઇક કરો તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરો विषय हिंदी इकाई पांच जय विज्ञान के बराबर तो मित्रों पहला विकल्प वैज्ञानिक ने क्या आसान कर दिया है, तो है? संगणक इस इकाई में जय जवान जय किसान के साथ साथ किसकी जय बताई गई है विज्ञान की हम बात करने के लिए किस साधन का उपयोग करते हैं भ्रमण भाष वैज्ञानिक खोज की वजह से किसकी बचत होती है समय और शक्ति की हम किसके साथ चलेंगे तो दुनिया में यश पाएंगे विज्ञान के साथ आज विश्व में किसकी परछाई छाई हुई है इंटरनेट की मानो आज पल में अहमदाबाद राजकोट जैसे शहर में किसकी जरिए मुस्कुराते हुए पहुंच जाता है पेजर फैक्स सारे उपकरण किसकी वजह से बने हैं जिसका प्रभाव सारे विश्व में पड़ा है वैज्ञानिक खोज की इस पृथ्वी पर हम निज प्रयास के क्या लाएंगे सवर्ण सवेरा વિદ્યાર્થી મિત્રો આ ધોરણ તમામ વિષયના વિડીયો આપણી વેડ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન તમે મેળવી શકો છો જેમાં ત્રણથી બાર ધોરણ ત્રણથી બાર ધોરણના તમામ પ્રકારના સમજૂતીના વિડીયો સ્વાધ્યાય અભ્યાસ મટીરિયલ પરીક્ષા માટે ઉપયોગી પેપરો એકમ કસોટી સ્વાધ્ય પોતી પ્રોજેક્ટ બુક

कंप्यूटर और इंटरनेट से हमें क्या लाभ हुए हैं मित्रों जवाब लिखी सको समय और शक्ति की बचत कैसे होती है किन उपकरणों के माध्यम से संदेश व्यवहार हो सकता है हम धरती पर सुख सुविधा कैसे निर्माण करेंगे हम दुनिया में कैसे यश प्राप्त कर सकते हैं त्यार पी प्रश्न त्रन निम्नलिखित भावार्थ वाली पंक्तियां लिखिए पहलू आज सुविधा की भरमार है और इसके कारण समय और शक्ति की बचत होती है साथ ही विकास भी होता है वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए उपकरणों का आविष्कार हुआ है आज आधुनिक उपकरणों की वजह से मनुष्य पल में ही कहां से कहां पहुंच सकता है मोबाइल पेजर फैक्स जैसे साधनों से वह कहीं भी बातचीत कर सकता है आज मनुष्य को इन साधनों के कारण हर काम में आसानी से कामयाबी मिलती है क्या होता लिखिए यदि मोबाइल की खोज नहीं होती तो क्या होता यदि हम समय और शक्ति का सही उपयोग नहीं करते तो क्या होता यदि कंप्यूटर फैक्स और इंटरनेट आदि का आविष्कार नहीं हुआ तो क्या होता प्रश्न पांच निम्नलिखित शब्दों के लिए हिंदी शब्द लिखकर उसका वाक्य प्रयोग में कीजिए टेलीफोन दूरभाष मैं अपने मामा जी से बातचीत करने के लिए दूरभाष का उपयोग करता हूँ मोबाइल भ्रमण भाषा आजकल हर व्यक्ति अपने भ्रमण भाषा के माध्यम से संपर्क में रहता है कंप्यूटर संगणक मैंने अपना होमवर्क संगणक पर लिखकर शिक्षक को ईमेल किया रेडियो दादी जी सुबह सुबह श्रव्यवाणी पर भक्ति संगीत सुनती है फैक्स दूरलेख मैंने अपने दस्तावेज दूरलेख के माध्यम से कार्यालय भेज दिए इंटरनेट अंतरजाल शिक्षा और मनोरंजन के लिए अंतरजाल आज के समय में बहुत उपयोगी है समान प्रास वाले शब्द बनाइए धार्मिक ऐतिहासिक वैज्ञानिक नैतिक नौकरानी महारानी चौकीदारनी चैकीदारानी रसोया, रसोई रानी नायिका बालिका गायिका लेखिका चुनाव प्रभाव नाव अभाव सागर नगर अगर उजागर सृष्टि सृष्टि दृष्टि चित्र देखकर क्रिया के संदर्भ में वाक्य लिखे लड़का पुस्तक पढ़ रहा है मोर कला कर रहा है लड़की काफी दौड़ रही है लड़का पानी पी रहा है लड़का स्नान कर रहा है लड़का कूड़ा फेंकने के लिए जा रहा है अर्था कूड़ेदान में कूड़ा फेंक रहा है बच्चा खेल रहे है तो भी कपड़ा धो रहा है लड़का दूसरे लड़के को साइकिल पर बिठाकर चला रहा है लड़का सो रहा है लारी वाला फूट बेच रहा है फ्रूट પાણી પીલા અભિશાપ જો વૈજ્ઞાનિક ખોજ કે અભિશાપ તો અભિશાપ છે તો આ રીતે સરસ મજાનું સોલ્યુશન આપણે જોયું તો ખાસ વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરી વિડીયો લાઈક કરો તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરો અને સરસ મજાની કમેન્ટ કરો તો અહીં સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત